हेलो दोस्तों, उम्मीद है बच्चे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट करने जा रहे हैं जूम H1, जो सबसे प्यारा और सबसे अच्छा माइक्रोफोन है। तो दोस्तों इसकी अच्छाई और बुराइयाँ बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका क्विक अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिल जाता है। तो हाँ, तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसके साथ मिल जाता है एक 2GB मेमोरी कार्ड और एक वारंटी कार्ड और ढेर सारा इंस्ट्रक्शन। तो इसे रख देते हैं। और ये है हमारा प्यारा जूम और इसके साथ मिल जाता है एक बैटरी। हाँ दी काफ़ी लाइट वेट है इसका। तो इसे कैसे खोले? हाँ, इस बैटरी को कैसे खोले? हाँ, खुल गया। तो ये है इसके साथ बैटरी जो नॉन रिचार्जेबल है। तो दोस्तों हमने बैटरी को यहाँ पर लगा दिया है, फिर इसे बंद कर देते हैं। और यहाँ पर हमने मेमोरी कार्ड लगा दिया है। इसके साथ जो मिला था 2GB मेमोरी कार्ड, आप चाहे तो 16GB भी लगा सकते हैं, 32GB भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो फिर इसे बंद कर देते हैं। तो सबसे पहले आते हैं सेटिंग्स पर। बाय डिफ़ॉल्ट यही आ जाता है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए हम ऑटो लेवल को ऑफ कर देते हैं। ऐसे आप फॉर्मेट चूज़ कर सकते हैं, MP3 चूज़ कर सकते हैं, WAV चूज़ कर सकते हैं। WAV बेस्ट होता है। और इसके राइट साइड पर देखें तो दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाता है एक 3.5mm जैक ऑप्शन, जहाँ पर आप लेवल माइक लगा सकते हैं। तो हमारे पास ये है, हम यही लगा देते हैं। हाँ, तो आप देख सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए, एकदम सस्ता वाला माइक है ये, लेकिन थोड़ा अलग टाइप का है। अगर दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर लिंक है इसका, आप वहाँ से इसका वीडियो भी देख सकते हैं। ये भी एक अच्छा माइक है, डायरेक्टली आप अपने स्मार्टफोन पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको मिल जाता है 3.5mm जैक ऑप्शन, जो कि आप अपने वॉइस को सुन सकते हैं। और यहाँ पर भी आपको वॉल्यूम का 2 बटन मिल जाता है, आप बढ़ा सकते हैं। माइक का साउंड लेवल आप कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाता है, ये आपको USB का ऑप्शन मिल जाता है एक तो। और इसके काफ़ी सारे यूजेस भी है, धीरे धीरे आपको बताते रहेंगे। तो हम इसे ऑन कर लेते हैं। तो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह का होता है, काफ़ी लाइट वेट है। और तो दोस्तों ये दिखने में तो मेटेलिक है, लेकिन ये है प्लास्टिक, इसीलिए ये लाइट वेट है इतना। यहाँ पर आपको मिल जाता है एक स्पीकर, जो अपने आवाज़ को आप सुन सकते हैं। यहाँ पर आपको एक माउंट करने का पॉइंट मिल जाता है, जिससे आप अपने ट्राइपॉड पे या फिर अपने DSLR पे इजीली माउंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो आप हमारी ये आवाज़ सुन रहे हैं, ये हमारे कंडेंसर माइक्रोफोन की है। तो दोस्तों अभी हम जूम H1 से रिकॉर्ड करके आपको सुनाते हैं, और विदाउट एनी सॉफ्टवेयर के डायरेक्टली रिकॉर्डिंग करके हम आपको आवाज़ सुनाते हैं। हम जिस एरिया में रहते हैं काफ़ी नॉइज़ी एरिया है, फिर भी हम आपको सुनाते हैं। तो दोस्तों अभी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं ये डायरेक्टली जूम H1 से है। आप कंठ में फ़र्क महसूस कर सकते हैं, काफ़ी नॉइज़ी एरिया है ये, फिर भी ये कंडेंसर माइक्रोफोन से काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों हमारे पास एक कंडेंसर माइक्रोफोन है, फिर भी हमने जूम H1 को मंगवाया है, क्योंकि दोस्तों इसके बारे में हम बहुत सुना है, लगभग सारे बड़े यूट्यूबर्स यही सजेस्ट करते हैं। तो दोस्तों कंडेंसर माइक्रोफोन भी एक अच्छा ऑप्शन है, आप ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों जूम H1 सबसे अच्छा और सबसे प्यारा क्यों है? क्योंकि ये पोर्टेबल है। आप चाहे तो इसे आउटडोर इंडोर कहीं पे भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं इससे, जबकि कंडेंसर माइक्रोफोन घर के अंदर ही रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाहर जाने के लिए तो पूरा फैंटम पावर सप्लाई चाहिए ना।
तो दोस्तों उम्मीद है हमारे वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे।